बारिश के आने पर धरती हरी भरी हो जाती है। गगन में बिजली चमकती है। तालाब और नदी में पानी भर जाता है। सब जीवों की प्यास बुझ जाते हैं। पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं। खेतों में फसल होती है। सब जीव जंतु खुश हो जाते हैं। घाट की राह पर हरियाली लहराती है। किसान का मन खुश हो जाता है। मोर नाचने लगता है। फूल खिलते हैं।